आज के वीडियो में हम दिखाएंगे कैसे एक निको ARC 300 एम्पेयर का 220 और 440 जो 2 फेज वाला मशीन है वो कैसे रिपेयरिंग करते हैं। ये मशीन सिंगल फेज और 2 फेज दोनों वोल्टेज से चलता है। इसका VRD भी है। इस कंट्रोल कार्ड में देखिए ये जो देख रहा है ये है 5 वोल्ट का रेगुलेटर IC। इसमें से 5 वोल्ट बना है वो डिस्प्ले के लिए। ये देखिए ये PWM मॉड्यूलर IC, इसमें से सिग्नल बनता है। सिग्नल बन के इधर देखिए 1 2 3 4 ट्रांजिस्टर है। ये 4 ट्रांजिस्टर क्या होता है, वो जो हम लोग का 9Z24N और Z24N जो काम करता है, इधर से ये 4 ट्रांजिस्टर यही काम करता है। ऐसे हो गया, इधर से चला जाता है IGBT का और 80 वोल्ट आ गया। इसका मतलब मशीन सही हो गया। तो अभी वेल्डिंग करके चेक कर लेंगे हम।